Hi, good morning, my dear student. Today we are going to read your class 8 SST. In the SST, we are reading geography section. This is chapter 3. Your chapter 3 is minerals and power resource. In this chapter, we have discussed the definition of minerals, type of minerals, and the extractions of the minerals. Where we have read the different definitions, the various definitions. I hope you have learned all of these. Today we are going to read the power resource. In my last video, I have discussed the power resource. What is the power resource? And I told you a story, Sunny and her mother. And I also told you that how can their life, Sunny's life, or we can say how our life start in early morning, and we use minerals in the various steps. And the various stages in our the daily life route. The power resource is vital role play in our life. This is two types, the conventional source and the non-conventional source. In the conventional source, we have read the firewood, we have read the petroleum. We will read the hydropower. But before start hydropower, I would like to explain this chart. Here given a chart. If you see this chart, here the oil and natural gas advantage and disadvantage. If you will read, then you can clarify that the what is advantage and what is disadvantage of this resource. Oil advantage, easier to transport, basis of petrochemicals industry. नेचुरल गैस के एडवांटेज क्या हैं? ईजियर टू ट्रांसपोर्ट थ्रू पाइपलाइंस, द क्लीनर्स दैट ऑयल एंड कोल, चीपर देन ऑयल. डिसएडवांटेज क्या हैं? द डिप्लेशन ऑफ ऑक्सीजन ड्यू टू ऑयल स्पिलेज एंड द गैस लीकेज, द पॉल्यूटेंट्स रिलीज्ड कॉज्ड एसिड रेन. Exploration of new fuel is not easy. That is the disadvantage. Conventional source energy. Conventional source, we have read firewood, we have read coal, and hydropower we will read. Firewood, advantage and disadvantage. Firewoods, easy access. First, provides energy to large number of people. Second, disadvantage, the collection time consuming. Second, polluting. Third, promoting greenhouse effect. And fourth, deforestation. That is the disadvantage firewoods का. बड़े पैमाने पे हम जंगलों की लकड़ियाँ काटते हैं, पेड़ों को काटते हैं और उसे जलाते हैं, तो obviously हम deforestation कर रहे हैं, obviously हम वनों को काट रहे हैं. And coal, advantage and disadvantage. Advantage, the extensively available efficient conversion to electricity. Disadvantage, polluting source and bulky to transport. Disadvantage है इसकी, कहता है बड़े पैमाने पे, ये बड़े पैमाने पे उपलब्ध हैं और कहता है कि इसका इस्तेमाल हम, इसका प्रयोग हम बिजली बनाने में करते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बनाने में करते हैं. डिसएडवांटेज कह रहा है कि पॉल्यूटिंग सोर्स, ये पॉल्यूटिंग, इसके जो एलिमेंट्स मटेरियल्स निकलते हैं जलने के बाद, वो पॉल्यूटिंग तत्व के रूप में निकलते हैं. कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड, ये जो सबसे मानव जीवन के लिए सबसे खतरनाक गैसों में है, वो निकलते हैं. और कह रहा है बल्क ट्रांसपोर्ट, जो कि भारी होती है, अधिक होती है, इसे ले जाने में दिक्कत होती है. हाइड्रल पावर के बारे में देख लें, कह रहा है एडवांटेज क्या है हाइड्रल पावर का. नॉन पॉल्यूटिंग, प्रमोटर्स इरीगेशन एंड फिशिंग और चीप. डिसएडवांटेज, द डिसप्लेसमेंट ऑफ लोकल कम्युनिटी, द इन अनडेड स्लो एक्सपेंसिव टू सेटअप. हाइड्रल पावर, हाइड्रल पावर इज अ बेटर फॉर्म ऑफ द एनर्जी सोर्स फ्रॉम टू अदर्स लाइक कोल एंड फायरवुड्स. इट मीन्स इन द कन्वेंशनल
एनर्जी वी हैव थ्री कन्वेंशनल एनर्जी, फर्स्ट फायरवुड, सेकेंड कोल एंड थर्ड हाइड्रल पावर. फायरवुड्स, कोल एंड नेचुरल गैस. फायरवुड्स, कोल एंड नेचुरल गैस, दिस आर नॉट रिन्यूएबल, दैट इज नॉन रिन्यूएबल रिसोर्स. बट हियर द हाइड्रल पावर, दैट इज रिन्यूएबल रिसोर्स. एंड इफ यू विल डिस्कस अबाउट द बेसिस ऑफ पॉल्यूशन, द हाइड्रल पावर इज द बेस्ट फॉर्म देन टू अदर्स कन्वेंशनल एनर्जी. ओके, टुडे वी आर गोइंग टू रीड, वी हैव कंप्लीटेड द टू कन्वेंशनल, फायरवुड्स, फॉसिल फ्यूल्स, कोल एंड पेट्रोलियम. टुडे वी विल डिस्कस एंड नेचुरल गैस ऑल्सो वी हैव रीड. टुडे वी विल डिस्कस द हाइड्रल पावर. वॉट डू मीन बाई हाइड्रल पावर? हाइड्रल पावर, द रेन वाटर ऑफ रिवर वाटर इज स्टोर्ड इन डैम इज मेड टू फॉल फ्रॉम द हाई. द फॉलिंग वाटर फ्लो थ्रू पाइप्स इन साइड द डैम ओवर द टर्बाइन ब्लेड्स प्लेस्ड एट द बॉटम ऑफ द डैम. द मूविंग ब्लेड्स देन टर्न द जनरेटर्स टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी. दिस इज कॉल्ड द हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी. द वाटर डिस्चार्ज्ड आफ्टर द जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इज यूज फॉर इरीगेशन. 1/4 ऑफ द वर्ल्ड इलेक्ट्रिसिटी इज प्रोड्यूस बाई हाइड्रल पावर. द लीडिंग प्रोड्यूसर्स ऑफ हाइड्रल पावर इन द वर्ल्ड आर द पराग्वे, नॉर्वे, ब्राज़ील एंड चाइना. सम इम्पॉर्टेंट हाइड्रल पावर स्टेशंस इन इंडिया आर द भाखरा नांगल, गांधी सागर, नागार्जुन सागर एंड दामोदर वैली प्रोजेक्ट्स. रिहंद सागर ऑल्सो दैट इज द मेजर इलेक्ट्रिक स्टेशंस, दैट इज द मेजर हाइड्रल पावर सेंटर इन इंडिया. माय डियर स्टूडेंट, द हाइड्रल पावर, व्हाट डू यू मीन बाय हाइड्रल पावर? हाइड्रल पावर किसे कहते हैं? हाइड्रल पावर का क्या मतलब है? ये बहुत आसान है. हाइड्रल पावर का मतलब होता है जल से इलेक्ट्रिसिटी बनाना. इफ आई विल एक्सप्लेन हाइड्रल पावर इन ईजी लैंग्वेज, वी कैन से दैट इफ वी मेक इलेक्ट्रिसिटी विद द हेल्प ऑफ वाटर, दैट इज़ कॉल्ड हाइड्रल पावर. यदि हम पानी से बिजली बनाएं तो ये हाइड्रल पावर कहलाएगी. कह रहा है ये पानी कहाँ से आएगा? हम पानी को स्टोर कैसे करेंगे? हाउ कैन वी स्टोर्ड वाटर? तो कहता है कि रेन वाटर और रिवर वाटर स्टोर्ड इन डैम इज मेड टू फॉल फ्रॉम हाइट्स. जब वर्षा के जल को या नदियों के जल को हम एक स्टोर करते हैं बांध बना करके, तो और उसे काफ़ी ऊंचाई से गिराते हैं, तब हाइड्रल पावर का निर्माण होता है. आपने जूनियर क्लास में पढ़ी होगी कि रिहंद डैम से या भाखड़ा नांगल डैम से ऊपर से पानी को बड़े बड़े पंखों पे गिराया जाता है और फिर वो पंखे टरबाइन चलते हैं. टरबाइन के तेज गति से चलने से पानी से इलेक्ट्रिसिटी बनती है. आपने अपने चाइल्डहुड की बुक में पढ़े होंगे, 6, 7, 8 की बुक में पढ़े होंगे, 6 की बुक में पढ़े होंगे, 6, 7 की बुक में पढ़े होंगे आप. कहते हैं द फॉलिंग वाटर फ्लोज थ्रू पाइप्स, ये पानी पाइप्स के थ्रू गिराया जाता है. इन साइड द डैम ओवर टर्बाइन ब्लेड्स प्लेस एट द बॉटम ऑफ डैम. कहता है जो टर्बाइन है वो टर्बाइन जो है वो डैम के एकदम तली पे लगाया जाता है और पाइप के द्वारा पानी को टर्बाइन में लगे बड़े पंखों के ऊपर गिराया जाता है. और जब पानी बड़े पंखों पे गिरता है तो जनरेटर टर्न द जनरेटर टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी. तो जो जनरेटर है वो इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस कर देती है, बना देती है. पंखे तेज़ी से चलते हैं, जनरेटर जो जल शक्ति को विद्युत ऊर्जा में बदल देती है, वाटर पावर को इलेक्ट्रिक पावर में चेंज कर देती है.
अब कहते हैं द वाटर डिस्चार्ज आफ्टर द जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इज यूज फॉर इरीगेशन। अब जिस पानी का इस्तेमाल इलेक्ट्रिसिटी बन गई तो उस वाटर का इस्तेमाल करते किसके लिए? इरीगेशन के लिए, सिंचाई के लिए। खेतों में सिंचाई इस पानी से हो जाती है। 1/4 ऑफ द वर्ल्ड इलेक्ट्रिसिटी इज प्रोड्यूस्ड बाई हाइड्रल पावर। पूरी दुनिया का 1/4 इलेक्ट्रिसिटी हाइड्रल पावर से बनाई जाती है। द लीडिंग प्रोड्यूसर्स ऑफ हाइड्रल पावर इन द वर्ल्ड आर वेयर? पराग्वे, नॉर्वे, ब्राज़ील। कह रहा है दुनिया में सबसे बड़े जो हाइड्रल पावर प्रोड्यूसर कंट्री हैं वो पराग्वे है, नॉर्वे है, ब्राज़ील है, और ब्राज़ील के साथ साथ कहता है वो चाइना। सम इम्पॉर्टेंट हाइड्रल पावर स्टेशन इन इंडिया, भारत में भी इस तरह के हाइड्रल पावर स्टेशन हैं, जैसे भाखड़ा नांगल बांध, रिहंद बांध, गांधी सागर, नागार्जुन सागर, दामोदर वैली प्रोजेक्ट्स। ये भारत में बड़े हाइड्रल पावर सेंटर के रूप में जाने जाते हैं। अभी तक हम लोगों ने पढ़ा कन्वेंशनल पावर के बारे में, अभी हम लोगों ने पढ़ा परंपरागत ऊर्जा के स्रोत के बारे में। परंपरागत ऊर्जा के स्रोत के बारे में हमने पढ़ा, हमने कहा कि परंपरागत ऊर्जा के स्रोत जो पहले हमने पढ़ा कि जो ये एनर्जी है कितने पार्ट बढ़ती है? 2 पार्ट्स में, कन्वेंशनल एनर्जी एंड नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी। कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी एंड नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी। कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी में हम लोगों ने पढ़ा पहला फायर, बोट्स, फॉसिल्स, फ्यूल, पेट्रोलियम, कोयला, हाइड्रल पावर। 5 शक्तियों के बारे में पढ़ा, 5 एनर्जी के सोर्स के बारे में हमने पढ़ा जो कन्वेंशनल सोर्स थे। अब हम पढ़ेंगे नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी के बारे में। नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी क्या होती है देखते हैं। नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी, द इंक्रीजिंग यूज ऑफ फॉसिल फ्यूल्स इज लीडिंग टू इट्स शॉर्टेज। इट इज एस्टिमेटेड दैट इट इज प्रेजेंट रेट ऑफ द कंजम्पशन कंट्रीज द रिजर्व ऑफ दीज फ्यूल विल गेट एग्जस्ट। द मोर ओवर देयर यूज ऑल्सो काजेज एनवायरमेंटल पॉल्यूशन। देयर फोर देयर इज ए नीड फॉर यूजिंग नॉन कन्वेंशनल सोर्स सच एज सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, टाइडल एनर्जी विच आर रिन्यूएबल। दैट इज द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग्स हियर आई वॉन्ट टू इन्फॉर्म यू अबाउट नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी। कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी दैट इज नॉन रिन्यूएबल, बट नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी इट इज रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी। एंड कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी दैट इज द ब्रॉड कॉजेज फॉर द पॉल्यूशन। नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी देर इज नो पॉल्यूशन इफ यू यूज द नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी। कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी देयर अमाउंट इज लिमिट, बट नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी इट इज नॉट इन द लिमिट फॉर्म, इट इज अनलिमिटेड। कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी द फॉर एग्जाम्पल कोल, LPG, आई मीन टू से नेचुरल गैस, पेट्रोलियम, फॉसिल फ्यूल एंड फायरवुड्स, हाइड्रल पावर आल्सो। नॉन कन्वेंशनल सोर्स इट मीन्स सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, टाइडल एनर्जी, दीज आर ऑल द नॉन कन्वेंशनल एंड रिन्यूएबल सोर्स ऑफ एनर्जी। सो वन बाय वन वी विल डिस्कस, बात करेंगे नॉन कन्वेंशनल एनर्जी, गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत। ये गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत क्या कहलाते हैं? कहता है गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत का मतलब है कि ऐसे स्रोत जो क्या हैं, जो जीवाश्म ईंधन के, जो फॉसिल फ्यूल के बढ़ते उपयोग से ऊर्जा के गैर परंपरागत स्रोत का अभाव उत्पन्न हो रहा है। और ऐसा अनुमान किया जाता है कि यदि वर्तमान दर से इनका उपयोग लगातार होता रहा तो ईंधन के भंडार समाप्त हो जाएंगे, और इसके अतिरिक्त इनका उपयोग पर्यावरणीय प्रदूषण भी पैदा करता है। इसलिए आज विश्व में सभी लोग ये गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत पर अपनी निगाह लगाए हुए हैं। सभी लोग नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी के प्रति क्या हैं, उसके प्रति आशान्वित हैं।
आशा की और एक्सपेक्ट की है कि ये एनर्जी हमारे लिए काफ़ी यूजफुल होगी फ्यूचर टाइम में। आप प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी लॉन्च द वर्ल्ड सोलर एनर्जी डे, विश्व में सौर ऊर्जा दिवस के रूप में मनवाने का उन्होंने प्रण लिया। आप न्यूज़पेपर को पढ़िए, सोलर एनर्जी के बारे में पढ़िए, तो कहता है आज दुनिया में जो फॉसिल्स फ्यूल हैं वो ख़त्म हो रहे हैं, और फॉसिल्स फ्यूल जब ख़त्म हो जाएंगे या फायरवुड्स का डिफॉरेस्टेशन के थ्रू भी समाप्त हो जाएंगे, या कोयला ज़मीन के नीचे से एक निश्चित दिन के बाद समाप्त हो जाएगा, पेट्रोलियम डीजल ख़त्म हो जाएंगे, तब ऊर्जा के लिए किसके ऊपर डिपेंड होना पड़ेगा? तो कहता है ऐसे समय के लिए हमें नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी के ऊपर बेस होना पड़ेगा, गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोतों पर निर्भर होना पड़ेगा। ये गैर परंपरागत ऊर्जा के स्रोत कौन से हैं? कहता है सोलर एनर्जी, कहता है वायु ऊर्जा, कहता है ज्वारीय ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा समुद्र की लहरों से उत्पन्न होने वाली ऊर्जा, ये जो ऊर्जा है ये कहता है कि रिन्यूएबल है, इसे फिर से क्या कहता है नया बनाया जा सकता है। लेकिन जो हमने कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी पढ़ा वो नॉन रिन्यूएबल थे, वो एक बार ख़त्म हो जाएंगे तो उनके बनने में हजारों हजार साल लगेंगे। इसलिए नॉन कन्वेंशनल सोर्स आज सबसे महत्वपूर्ण स्रोत के रूप में एनर्जी के आज विश्व के सामने उपस्थित हुआ है। काफ़ी संभावनाओं भरा ये शक्ति का स्रोत है नॉन कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी। आइए वन बाय वन इसको देखते हैं, लेट्स कम एंड डिस्कस वन बाय वन। फर्स्ट सोलर एनर्जी, व्हाट डू यू नो सोलर एनर्जी? आई थिंक इफ यू विल रीड अबाउट सोलर एनर्जी टॉपिक, सोलर एनर्जी सन्स हीट एंड लाइट एनर्जी कैन बी फेल्ट बाय अस एवरी डे। सोलर एनर्जी ट्रैप्ड फ्रॉम द सन कैन बी यूज्ड इन सोलर सेल्स टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी। मेनी ऑफ दीज सेल्स आर ज्वाइंट इन टू सोलर पैनल्स टू जनरेट पावर फॉर हीटिंग एंड लाइटिंग पर्पज। द टेक्नोलॉजी ऑफ यूटिलाइजिंग सोलर एनर्जी बेनिफिट्स अ लॉट ऑफ ट्रॉपिकल कंट्रीज दैट आर ब्लेज्ड विद द अबंडेंस सनशाइन। सोलर एनर्जी इज ऑल्सो यूज इन सोलर हीटर्स, सोलर कुकर्स, सोलर ड्रायर्स, बिसाइड्स बींग यूज फॉर कम्युनिटी लाइटिंग एंड ट्रैफिक सिग्नल्स। नो डाउट टू से दैट सोलर एनर्जी इज वन ऑफ द चीपेस्ट मोड ऑफ एनर्जी वी कैन कंज्यूम। हम इसका उपभोग कर सकते हैं। सौर ऊर्जा सूर्य से प्राप्त होती है। सूर्य की ऊष्मा और प्रकाश की ऊर्जा हमारे द्वारा प्रतिदिन अनुभव की जाती है। सूर्य से प्राप्त सौर ऊर्जा सौर सेलों में विद्युत उत्पन्न करने के लिए प्रयुक्त की जाती है। इनमें से कई सौर सेलों को सोलर प्लेट्स आपने देखे होंगे, कह रहा है इन सोलर प्लेट्स से भी इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है। कहता है ये जो सौर प्लेट्स हैं इसे सोलर एनर्जी प्राप्त करने में महत्वपूर्ण क्या करते हैं माध्यम के रूप में इसका इस्तेमाल करते हैं। इनमें से कई सेलों को सौर जो प्लेट्स हैं उनके टेम्परेचर उनके तापन से प्रकाश के लिए शक्ति का उत्पन्न करने के लिए जोड़ा जाता है। धूप की प्रचुरता वाले क्षेत्र में जहाँ खूब तेज धूप होती है ऐसे क्षेत्र में सौर ऊर्जा उपयोग का सौर तापक, सौर कुकर, सोलर ड्रायर के साथ साथ समुदाय को रोशनी देने के लिए और यातायात संकेतों के रूप में भी हम सौर ऊर्जा का इस्तेमाल मानव जीवन के लिए कर सकते हैं। तो सौर ऊर्जा सोलर एनर्जी इट इज़ द नो डाउट टू से दैट इट इज़ द वेरी ईजियर देन अदर एनर्जी फॉर्म वी विल यूज विद द हेल्प ऑफ सोलर प्लेट्स इट चेंज द सोलर एनर्जी टू इलेक्ट्रिक एनर्जी वेरी ईजी वे विद द हेल्प ऑफ जो सौर सेलें हैं वो बदल देती हैं और इनका इस्तेमाल लाइटिंग के लिए, इनका इस्तेमाल खाना बनाने के लिए, इनका इस्तेमाल सोलर ड्रायर के रूप में और बड़े पैमाने पर इनको ट्रैफिक सिग्नलों के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है। नेक्स्ट टॉपिक दैट इज़ विंड एनर्जी, व्हाट डू यू मीन विंड एनर्जी? नो डाउट टू से दैट द नेम इज़ विंड एनर्जी, आई थिंक एवरी वन फेमिलियर विद द विंड। विंड क्या होती है? विंड मतलब हवा, एनर्जी मतलब ऊर्जा, हवा से मिलने वाली ऊर्जा दैट इज़ कॉल्ड विंड एनर्जी। विंड इज एन द
inexhaustible source of energy. Windmills have been used for grinding grain and lifting water since time the immemorial. In modern time, windmill then high speed wind rotate the windmill, which is connected to generators to produce electricity. Wind farms having the clusters to such windmill very area located in the coastal regions and the mountain passes where the strong and steady winds blow. Winds farm are found in Netherlands, Germany, Denmark, UK, USA and Spain are noted for the wind energy productions. In India, the wind energy producer state is Tamil Nadu, Gujarat, Kerala and Andhra Pradesh also, Odisha. Tamil Nadu is the highest producer of wind energy. My dear student, wind energy क्या है, ऊर्जा के स्रोत कौन कौन से हैं, इन्हें देखिए. कहता है wind energy ने inexhaustible जो वायु ऊर्जा हैं, पवन ऊर्जा हैं, यह असमाप्य स्रोत हैं, ख़त्म नहीं होंगे आसानी से, आसानी से बल्कि मैं आसानी से वर्ड हटा दूँ, जो वायु ऊर्जा हैं वो कभी भी ख़त्म नहीं होंगे. कह रहा है विंड मिल्स हैव बिन यूज फॉर द ग्राइंडिंग ग्रेन्स एंड द लिफ्टिंग वाटर सिंस टाइम्स इमेमोरियल. कहता है पवन चक्कियों का प्रयोग अनाजों को पीसने के लिए, जल निकालने के लिए चिरकाल से चला आ रहा है. बहुत प्राचीन समय से हम विंड व्हील का इस्तेमाल पानी निकालने के लिए, अनाज को पीसने के लिए उपयोग में लाते रहे. वर्तमान में पवन चक्कियों से तीव्र गति से चलती हवाएं पवन चक्की को घुमाती हैं, जो विद्युत उत्पादन करने के लिए जनरेटर से जुड़ी होती हैं. ये पवन चक्कियाँ पवन चक्कियों के समूह से युक्त पवन फार्म तटीय क्षेत्रों और पवन घाटियों में जहाँ प्रबल और लगातार हवाएं चलती हैं वहाँ स्थित हैं. जो पवन फार्म है, मतलब इट मीन्स विंड फार्म्स आर फाउंड इन नीदरलैंड, जर्मनी. विंड फार्म्स नीदरलैंड में पाई जाती है, जर्मनी में पाई जाती है, डेनमार्क में पाई जाती है, यूके, यूएसए और स्पेन आर नोटेड फॉर देयर विंड एनर्जी प्रोडक्शंस. जो देश है ये हाईएस्ट प्रोड्यूसर ऑफ विंड एनर्जी के रूप में जाने जाते हैं. भारत में भी विंड एनर्जी के प्रोड्यूसर स्टेट हैं, तमिलनाडु है, गुजरात है, केरल है, आंध्र प्रदेश है. ये राज्य भारत में विंड एनर्जी के प्रोड्यूसर स्टेट के रूप में जाने जाते हैं. अब बात करते हैं न्यूक्लियर पावर की. सबसे पावरफुल पावर के रूप में काउंट किया जाता है न्यूक्लियर पावर. न्यूक्लियर पावर इज ऑब्टेन्ड, न्यूक्लियर पावर इज ऑब्टेन्ड फ्रॉम एनर्जी स्टोर्ड इन द न्यूक्ली ऑफ एटम्स ऑफ नेचुरल ऑकरिंग रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स लाइक यूरेनियम एंड थोरियम. दीज फ्यूल अंडरगो न्यूक्लियर फ्यूजन इन द न्यूक्लियर रिएक्टर्स एंड इमिट पावर. द greatest producers of nuclear power are use of Europe. In India, Rajasthan and Jharkhand have large deposit of uranium. Thorium is found in the large quantity in the monazite sand of Kerala. The nuclear power station in India are located in Kalpakkam in Tamil Nadu, Tarapur in Maharashtra, Rana Pratap Sagar near Kota in Rajasthan, नरौरा इन उत्तर प्रदेश एंड कैगा इन कर्नाटक. कह रहा है परमाणु ऊर्जा के जो स्रोत हैं, एटॉमिक पावर के स्रोत हैं, ये प्राकृतिक तौर पर रेडियो सक्रिय पदार्थ जैसे यूरेनियम, रेडियो एक्टिव जो जो एलिमेंट्स हैं उनसे, जैसे यूरेनियम है, थोरियम है, इस परमाणु के केंद्रक में जो ऊर्जा होती है उससे प्राप्त की जाती है. ये पदार्थ नाभिकीय रिएक्टरों में नाभिकीय विखंडन से गुजरते हैं, इट मीन्स इनका फ्यूजन होता है. न्यूक्लियर फ्यूजन के फलस्वरूप न्यूक्लियर रिएक्टर क्या करते हैं, ग्रेटर प्रोड्यूसर के रूप में दिख बन जाते हैं. कहता है कि नाभिकीय विखंडन से जो ये ऊर्जा निकलती है उसकी प्राप्ति होती है. परमाणु ऊर्जा के सबसे बड़े उत्पादक संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोप हैं. जो न्यूक्लियर पावर है उसके सबसे बड़ा प्रोड्यूसर के रूप में यूएसए और फिर यूके का नाम आता है. भारत में राजस्थान और झारखंड के पास यूरेनियम के विशाल निक्षेप हैं. थोरियम विशाल मात्रा में केरल के मोनोजाइट
बालू में पाया जाता है, सैंड में पाया जाता है। भारत में स्थित परमाणु ऊर्जा के केंद्र तमिलनाडु में कल्पक्कम में, महाराष्ट्र में तारापुर में, राजस्थान में कोटा के निकट महाराणा प्रताप सागर के पास और उत्तर प्रदेश में नरोरा तथा कर्नाटक में कैगा में स्थापित है। तो ये न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट के रूप में स्थापित है। भारत में बहुत सारे न्यूक्लियर, आज भारत में 20 न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट के रूप में काम कर रहे हैं। न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट के रूप में जर्मनी, रसिया और अमेरिका जैसे बड़े देश भारत को सपोर्ट कर रहे हैं न्यूक्लियर पावर प्रोडक्शन में। तो ये न्यूक्लियर पावर प्रोडक्शन के रूप में हमने देखा। आप यहाँ देख सकते हैं न्यूक्लियर पावर प्रोडक्शन के रूप में कैसे बन रही एनर्जी। आप यहाँ देख रहे होंगे न्यूक्लियर रिएक्टर है, हॉट वाटर है, स्टीम है, टरबाइन है और फिर जनरेटर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो रही है। तो इस तरीके से आप इलेक्ट्रिसिटी का आसान तरीका न्यूक्लियर एनर्जी के रूप में आप देख रहे हैं। जियो थर्मल एनर्जी, व्हाट इज जियो थर्मल एनर्जी? हीट एनर्जी ऑब्टेंड फ्रॉम द अर्थ इज कॉल्ड जियो थर्मल एनर्जी। पृथ्वी के ताप से जो ऊर्जा उत्पन्न होती है उसे जियो थर्मल एनर्जी या भूतापीय ऊर्जा कहते हैं। द टेम्परेचर इन द इंटीरियर ऑफ द अर्थ रेज स्टेडली एज वी गो डीपर। समटाइम्स दिस हीट एनर्जी में सरफेस इटसेल्फ इन द फॉर्म ऑफ द स्प्रिंग्स। कहता पृथ्वी के अंदर गहराई में बढ़ने पे, यदि आप पृथ्वी में जाएं नीचे की तरफ तो 32 मीटर नीचे जाने पे टेम्परेचर 1 डिग्री बढ़ जाती है। कितने 32 मीटर्स डेप्थ में जाएंगे तो 1 डिग्री टेम्परेचर आप इंक्रीज पाएंगे पृथ्वी के टेम्परेचर में। आप हर प्रत्येक पर 32 मीटर्स जैसे जैसे नीचे जाएंगे 1 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर में आपको वृद्धि इंक्रीजमेंट आपको मिलता जाएगा। तो अगर आप पृथ्वी के अंदर जब जाएंगे आप गहराई में तापमान लगातार बढ़ता जाता है। कभी कभी यह तापमान ऊर्जा भू सतह पर गर्म जल के झरनों के रूप में प्रकट हो सकती है। यह ताप ऊर्जा शक्ति उत्पादन करने में प्रयुक्त की जा सकती है। वर्षा से गर्म जल के स्रोत के रूप में भूतापीय ऊर्जा या जियो थर्मल पावर से खाना बनाने, उष्मा प्राप्त करने और नहाने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। इससे विश्व का सबसे बड़ा थर्मल पावर एनर्जी प्रोड्यूसर कंट्री के रूप में जाना जाता है। यहाँ ऊर्जा के संयंत्र लगे हुए हैं। इसके बाद न्यूजीलैंड, आइसलैंड, फिलीपींस और मिडिल अमेरिका का नाम आता है। भारत में भी जियो थर्मल एनर्जी के जो मेन सेंटर हैं वो हिमाचल प्रदेश, मणिपुर और लद्दाख में पुगा घाटी में स्थित है। हिमाचल प्रदेश हायर प्रोड्यूसर के रूप में जाना जाता है जियो थर्मल एनर्जी के रूप में। जियो थर्मल एनर्जी के रूप को भी चार्ट से दिखाया गया है। आप देखिए नेचुरल क्रैक, यहाँ पे स्टीम जो गर्म पानी के स्रोत निकल रहे हैं, वेल वाटर और फिर टरबाइन, टरबाइन के थ्रू जनरेटर और जनरेटर के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी जियो थर्मल एनर्जी से बनाई जा रही है। द ईयर यूएसए इज़ द वर्ल्ड लार्जेस्ट जियो थर्मल पावर प्लांट्स फॉलोड बाई न्यूजीलैंड, आइसलैंड, फिलीपींस एंड सेंट्रल अमेरिका। इन इंडिया जियो थर्मल प्लांट्स आर लोकेटेड इन द मणिकरण इन हिमाचल प्रदेश एंड पोगा वैली इन लद्दाख। दैट इज़ द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस द टाइडल एनर्जी। व्हाट डू यू मीन बाई टाइडल एनर्जी? टाइडल एनर्जी क्या होती है? टाइडल एनर्जी, एनर्जी जनरेटेड फ्रॉम द टाइड्स इज कॉल्ड टाइडल एनर्जी। टाइडल एनर्जी कैन बी व्हाट? हार्नेस्ड बाय बिल्डिंग डैम एट नैरो ओपनिंग ऑफ द सी ड्यूरिंग हाई टाइड। द एनर्जी ऑफ द टाइड्स इज यूज टू टर्न द टर्बाइन इंस्टॉल्ड इन द डैम ऑफ प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी। रसिया, फ्रांस एंड गल्फ ऑफ कच्च इन इंडिया हैव यूज टाइडल मिल फार्म। कहता है टाइडल एनर्जी क्या है? कहता है टाइडल एनर्जी ये समुद्र की जो ऊंची ऊंची लहरें हैं उनके उठने से या उनको उनकी जो उनमें ज्वारी ऊर्जा होती है टाइडल एनर्जी होती है। इस जो समुद्र की ऊंची लहरों में जो ऊर्जा छिपी हुई है उसके विदोहन या उसका प्राप्त करने के लिए समुद्र के जो सकरे मुहाने हैं, पतले जो मुहाने हैं, वहाँ पे बाध का निर्माण डैम बना दिया जाता है। और फिर जब ऊंचे ज्वार आते हैं, हाई टाइड आते हैं, तो उस समय ये हाई टाइड को ऊर्जा के उपयोग में बाँध में स्थापित टर्बाइन को घुमाने के लिए किया जाता है। रूस, फ्रांस और भारत में कच्छ की खाड़ी में विशाल ज्वारीय मिल के क्षेत्र हैं। इवन नो डाउट टू से दैट
द टाइडल एनर्जी फॉर्म दैट वॉज नॉट डेवलप इन द प्रॉपर फॉर्म इन इंडिया। भारत में भी टाइडल एनर्जी प्रॉपर डेवलप रूप में नहीं पाई जाती, पूरे पूर्ण विकसित रूप में नहीं मिल रही। तो हम नॉन कन्वेंशनल एनर्जी के रूप में आज हमने कई सारी चीज़ों को पढ़ा। हमने टाइडल एनर्जी के बारे में बात की, हमने टाइडल एनर्जी के बाद हमने बात की जियो थर्मल पावर की, हमने बात की एटॉमिक एनर्जी की, विंड एनर्जी की एंड सोलर एनर्जी के बारे में हमने आज नॉन कन्वेंशनल एनर्जी के रूप में बात किया। आज की वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे बायोगैस एंड वी विल डिस्कस अबाउट बायोगैस क्या है, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है। ओके, गुड बाय एंड टेक केयर।